ठाकुर जी आपके लिए एक बहुत प्यारा शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा ना। बहुत प्यार से लिखे हैं सिर्फ आपके लिए जी। चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। हकीकत कहो तो आपको ख्वाब लगता है ठाकुर जी, कि हकीकत कहो तो आपको ख्वाब लगता है, शिकवा करो तो आपको मजाक लगता है, मजाक लगता है। कितनी शिद्दत से हम आपको याद करते हैं ठाकुर जी, कि कितनी शिद्दत से हम आपको याद करते हैं, और एक आप हैं जिन्हें ये सब मजाक लगता है, ये सब मजाक लगता है।